दोस्तों आप देख रहे हैं स्किंग और चलिए शुरू करते हैं। आज हमारे पास है एक आईफोन 10X मैक्स गोल्ड वर्जन में और चलते हैं अनबॉक्स करते हैं। ये है एप्पल स्टिक और एप्पल स्टिक है, सिम इंजेक्टेबल और कार्डबोर्ड पेपर्स और ये है हमारा डिवाइस। चलिए इसको बूट कर लेते हैं। बूट हो रहा है तब तक मैं दिखा देता हूँ बॉक्स में और क्या क्या है। एक हेडफोन ईयरपॉड और इसमें आपको 3.5 लाइटिंग पोर्ट का जो हेडफोन जैक था वो नहीं मिलता है, लाइटिंग केबल। और ये है पावर एडाप्टर जो है 5 वोल्ट 1 एम्पर। 1.5 लाख रुपए का फ़ोन के अंदर भी इन्होंने फास्ट चार्जर नहीं दिया। चलिए मैं अपना फेस आईडी सेटअप कर लेता हूँ। ये देखिए सेटअप हो चुका है। ये है हमारा आईफोन। फेस आईडी बहुत ही फास्ट है और सिक्योर है। एक 6.3 इंच सुपर एमोलेड डिस्प्ले है और मेरे पास ये उतना बड़ा भी नहीं है जितना बड़ा लगता है। मेरे पास और एक Pixel 3 XL है, आप देख सकते हैं। छोटा है, उससे छोटा है और डिस्प्ले भी उससे बड़ा है। यही है और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट एपिसोड में। थैंक यू।